सब्सक्राइब करें पीके बाइक्स चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट हैवी बाइक्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। This video is brought to you by CarCraft. Check description for more information. अस्सलामुअलैकुम ब्यूटीफुल फ्रेंड्स, माय नेम इज असलाम अहमद एंड यू आर वाचिंग पीके बाइक। तो फ्रेंड्स, आज हम जिस बाइक का रिव्यू करने जा रहे हैं वो आपने इंट्रो में तो देख लिया होगा। ये बाइक सुजुकी का जिक्सर 1000 सीसी बाइक है और आज हम इस बाइक का रिव्यू करेंगे। लास्ट में हम चेक करेंगे इस बाइक के साउंड को और बताएंगे आपको इसकी प्राइस। तो फ्रेंड्स, आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपको आज एक टारगेट दे रहा हूँ। आज मेरी वीडियो पे मुझे 500 लाइक्स चाहिए। आप सब लोग वीडियो पूरी देखते तो यार सिर्फ लाइक का बटन दबा दिया करो। 500 लाइक्स है आज, ज्यादा नहीं मैं आपको टारगेट दे रहा, सिर्फ 500 लाइक्स मुझे चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपका कीमती टाइम जाए कि भैया चलते हैं अपने रिव्यू की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है सुजुकी जिक्सर R1000 2017 की फर्स्ट लुक। ये बाइक जो है बिल्कुल 0 मीटर है, ज़्यादा चला नहीं हुआ और इसकी कंडीशन वगैरह भी देख सकते हैं। इसकी हेडलाइट वगैरह आपने देखी। अब ज़्यादातर जितने भी बाइक्स आ रहे हैं उनकी जो लाइट है वो सेंटर में सिंगल कर दी गई है, जबकि पहले जो बाइक आते थे उनकी लाइट जो है फ्रंट पर ड्यूल लाइट्स आ रही होती थी, लेकिन अभी इसको जो है ज़्यादा तेज़ कर दिया गया है और सेंटर में सिंगल लाइट कर दी गई है। उसके अलावा ये देखें, आपको फ्रंट पर इसमें जो डिस्क ब्रेक है ये ABS डिस्क ब्रेक हमें मिल जाती है। यहाँ पर ड्यूल पिस्टन ड्यूल डिस्क ब्रेक्स मिल जाती हैं, लेकिन ये ABS सिस्टम के साथ हमें मिल रही होती हैं। उसके अलावा इसका जो टायर का साइज़ आ रहा होता है 120/70 17 इंचज़ हमें यहाँ पर इसके टायर का साइज़ मिल जाता है और ये ट्यूबलेस टायर यहाँ पर यूज़ हो रहा होता है। तो फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं इसके बैक टायर की। आपको बताता चलूँ, इसका जो बैक टायर है उसका जो साइज़ है यहाँ पर हमें मिल जाता है 190/50 और इसमें जो हमें अलॉय रिम मिल रहे होते हैं वो 17 इंचज़ के हमें अलॉय रिम मिल जाते हैं। इसके अलावा इसकी जो डिस्क ब्रेक है ये आप देख सकते हैं, ये सिंगल पिस्टन हैवी ड्यूटी इसमें डिस्क ब्रेक लगाएगी और इसके जो डिस्क ब्रेक में आपको बैक साइड पर भी जो है ABS का सिस्टम मिल जाता है। ये एक ड्यूल चैनल डिस्क ब्रेक इसमें लगाएगी है। ये इसका डिजिटल मीटर देख सकते हैं, टोटली डिजिटल मीटर है। ये मैं आपको बाद में ऑन करके भी चेक करवाऊंगा और ये भी बताऊँगा यहाँ पर कि हमें क्या क्या ऑप्शन मिल जाती हैं। इसके अलावा इसमें किल स्विच देखेंगे, एक नए स्टाइल का किल स्विच है, नीचे हैज़र्ड लाइट्स के ऑप्शन है, ये भी मैं आपको बाद में ऑन करके चेक भी करवाऊंगा। इसके अलावा लेफ्ट साइड की बात करते हैं, यहाँ पर हमें 3 टाइप फ्लिपर स्विच मिल जाता है और नीचे हमें ट्रैक्शन मोड्स की ऑप्शन मिल जाती हैं। यहाँ पर मैं ये फोकस करके दिखा रहा हूँ, जो कि यहाँ पर मैं जहाँ पर रिव्यू कर रहा हूँ यहाँ पर थोड़ा सा अंधेरा है, इसलिए वीडियो क्वालिटी थोड़ी सी लो है आज, और मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि आपको ठीक तरह से जो है क्वालिटी वीडियो की नज़र आए, इसीलिए मैंने कैमरा की लाइट ऑन की हुई है। इसके अलावा आप ये देखते हैं इसका टैंक में आप 16 लीटर तक पेट्रोल डाल सकते हैं और इसकी जो एवरेज है ये 10 to 15 किलोमीटर पर लीटर देने की सलाहियत रखता है। उसके अलावा अगर आप इसको किसी लॉन्ग रूट पर लेकर जाते हैं तो ये बाइक हमें 15 किलोमीटर पर लीटर देने की सलाहियत रखता है। शॉर्ट रूट यूज़ करते हैं तो 10 किलोमीटर पर लीटर देने की सलाहियत रखता है और कंबाइन अगर कर लें तो मैक्सिमम 12.5 किलोमीटर पर लीटर देने की सलाहियत रखता है। उसके अलावा आप इसके बैक टायर की ग्रिप वगैरह भी देख सकते हैं और साथ ही साथ आपको लिए चलते हैं इसके मोनोशॉक की तरफ। तो फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं इसका मोनोशॉक, यहाँ पर आपको बताता चलूँ इसका जो ये रेयर मोनोशॉक है ये लिंक टाइप कोयल स्प्रिंग ऑयल डैम्ड है। और अगर इसके फ्रंट सस्पेंशन की बात कीजिए तो यहाँ पर हमें जो ऑप्शन मिल रही होती है वो इन्वर्टेड टेलीस्कोपिक कोयल स्प्रिंग ऑयल डैम्ड हमें ऑप्शन मिल जाती है। तो फ्रेंड्स, ये बाइक क्लोजली आपको इसलिए दिखाता जाता है, आप इसकी कंडीशन देखें, अगर आपको पसंद है तो आप इसे परचेज़ भी कर सकते हैं अपने तौर पर। इसके अलावा आप बात कर लेते हैं इसके इंजन की। आपको बताता चलूँ, इसका जो इंजन है ये 4 स्ट्रोक 4 सिलेंडर लिक्विड कूल्ड DOH यानी कि डबल ओवरहेड कैमशाफ्ट ड्यूल ओवरहेड कैमशाफ्ट इसका इंजन है और ये एक फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है, लिक्विड कूल्ड इंजन है। और इसके अलावा आपको ये भी बताता चलूँ, इसकी जो डिस्प्लेसमेंट आ रही होती है ये 999.8 क्यूबिक सेंटीमीटर्स की हमें डिस्प्लेसमेंट मिल जाती है। लेकिन ये जो बाइक है आप देख सकते हैं 1000 सीसी कैटेगरी में आ रहा था। उसके अलावा इसमें जो एग्जॉस्ट इंस्टॉल किया गया है योशीमोरा का एग्जॉस्ट है, ये एक ओरिजिनल एग्जॉस्ट है, ये कॉपी नहीं है, ये ओरिजिनल एग्जॉस्ट है और इसकी जो प्राइस है वो आगे आकर मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, इस बाइक का जो कंप्रेशन रेशो है ये 13.2:1 आ रहा होता है। इसका जो बोर है ये 76.0 mm हमें मिल जाता है, यानी कि 76.0 mm इसका बोर मिल जाता है। इसके स्ट्रोक की बात कर ले तो 55.1 mm इसका स्ट्रोक मिल जाता है। उसके अलावा ये बाइक को हम देखेंगे नीचे से कि नीचे से बाइक की
कंडीशन कैसी है और साथ ही साथ हम बात करेंगे इसकी टॉर्क की, इसकी हॉर्स पावर की, इसकी टॉप स्पीड की। तो फ्रेंड्स आपको बताता चलूँ कि इस बाइक की जो हमें हॉर्स पावर मिल रही होती है ये है 202 यानी कि 202 हॉर्स पावर मिल जाती है, जो कि 13,200 RPM पर हमें मिल रही होती है। इसके अलावा अगर इसकी मैक्सिमम टॉर्क की बात करें तो 117.6 न्यूटन मीटर हमें इसकी टॉर्क मिल जाती है, जो कि 10,800 RPM पर हमें मिल रही होती है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको बताता चलूँ इस बाइक की जो टॉप स्पीड हमें मिल जाती है ये 300 किलोमीटर पर आवर चलने की सलाहियत रखता है। तो अभी हम चलते हैं अपने फेस कैम के आगे और बात करेंगे इस बाइक की थोड़ी सी डिटेल में, इसके डीलर से, इनके ऑनर से और प्राइस का पता करेंगे। तो चलिए चलते हैं फेस कैम के आगे। तो अभी कार क्राफ्ट से हमारे साथ है मुबीन भाई, और अभी जिसका GXR 1000 का हमने रिव्यू किया है तो हमें बताएंगे ये कौन सा मॉडल है और इसके अलावा इसमें आफ्टर मार्केट क्या क्या इंस्टॉल हुआ हुआ है। ये GXR 2017 है और ब्रांड न्यू है। इसमें आफ्टर मार्केट काफ़ी सारी चीज़ें हमने इंस्टॉल कर दी थी, जैसे कि फ्रंट वाइज़र। आपको पता है कि जो कंपनी फिटेड वाइज़र आता है वो क्लियर वाइज़र होता है, तो थोड़ा ब्लैक लुक में मतलब कह लें कि वाइज़र थोड़ा बाइक की लुक को भी बेहतर कर देता है। उसके अलावा मतलब वो पूरी फ्रंट शेप ही चेंज हो जाती है। उसके अलावा इसमें इंडिकेटर्स आफ्टर मार्केट बिल्कुल छोटे से लगे थे, मतलब छोटे से हैं लेकिन काफ़ी अच्छे हैं, मतलब वो काफ़ी मुश्किल से अमेरिका से ये भी नहीं मिल रहे थे, तो ये चीज़ें भी काफ़ी अरेंज करके वहाँ से ये भी मंगवाए थे। साथ इसके क्रैश प्रोटेक्टर हैं, वो भी आफ्टर मार्केट इसमें इंस्टॉल कर दिए थे। उसके अलावा अगर आप दिखा भी देते तो थोड़ा वो बाद में पिक्चर आती रहेगी, वो पीछे पिक्चर आ रही है। साथ इसके योशिमुरा का एग्जॉस्ट इसमें जो है स्लिप ऑन जो है वो इंस्टॉल कर दिया था, योशिमुरा की टेल टाइडी। तो ये चीज़ें तकरीबन ज़रूरत थी इसमें इंस्टॉल करने की, बाकी तो ज़रूरत नहीं है। तो ये चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह लगाई हैं। तो अच्छा, इसके अलावा अगर मतलब कोई बाइक लेके आता है एक्स्ट्रा, मतलब कोई और फ़र्ज़ करेंगे ये नहीं है, सुजुकी नहीं है, यामाहा है, ये चीज़ें इंस्टॉल करवाना चाहता है तो मतलब कितना खर्चा आ जाता है उसके ऊपर? सर ये चीज़ें तकरीबन आपका आप एक स्लिप ऑन एग्जॉस्ट ही तकरीबन कर लेंगे, आपको ये 1.25 लाख अराउंड, मतलब क्योंकि अभी 2017 है तो ये अभी अमेरिका में भी उनके पास अवेलेबल नहीं था, ठीक है। तो सुजुकी डीलरशिप पे भी गए तो उन्होंने भी आगे कहा कि जी ये अभी सामान हमारे पास नहीं है। उन्होंने पूछा भी कि बाइक कहाँ पे है, तो उन्होंने कहा जी पाकिस्तान में। थोड़ा सा पाकिस्तान में तो वैसे ही बड़ा लाइटली लेते हैं, मतलब वो चाहते भी यही है कि बाइक हमारे पास आए किसी तरह, हमारे पास आए किसी। और मतलब टोटल आपका कहने का मकसद ये है कि इसमें जितनी भी 36 के तो क्रैश प्रोटेक्टर मिले थे, मतलब अराउंड 40 कर लें। फिर इसके जो इंडिकेटर है ये भी कॉस्टली मिले थे, हैं भी छोटे छोटे से लेकिन बड़ी अच्छी लाइट्स वगैरह इनकी। फ्रंट वाइजर जो है ये भी, तो टोटल तकरीबन सामान आप कर लें ये 2.5 लाख रुपए का आपका भी सही आइडिया दे रहे हैं अभी। इतने की सामान जो है ये छोटी छोटी चीज़ों का जो है इसमें मतलब इंस्टॉलेशन पे खर्चा है। सही, मतलब ये जेन्युइन ही सब कुछ होगा तो ही लगेगा इसके ऊपर। जी जी, इसकी जो अपने जो पार्ट्स हैं आफ्टर मार्केट वो है, मतलब ये नहीं है कि यामाहा की कोई चीज़ उठा के इसमें लगा दी, जो सुजुकी का है वही इसी में लगेगा। सही, और इसकी क्या प्राइस डिमांड कर रहे हैं? इसकी 32.5 लाख आस्किंग कर रहे हैं। सही, और ब्रांड न्यू बाइक है। तो फ्रेंड्स ये तो इस बाइक का मैंने रिव्यू किया, तो अभी इस बाइक को हम स्टार्ट करेंगे, इसके साउंड को चेक करेंगे, इसका मीटर टोटली डिजिटल है वो भी चेक करेंगे। तो चलिए मुनीब भाई इसको स्टार्ट करते हैं। सही, ये स्पीडोमीटर आ गया, टैकोमीटर आ गया, उसके अलावा गियर इंडिकेशंस के ऑप्शन आ जाती हैं, और ये ट्रैक्शन मोड्स के लिए ऑप्शन है इसमें। ये ट्रैक्शन मोड्स के लिए ऑप्शन है। सही, ये इंडिकेटर्स चल रहे हैं इसके, मतलब आप सही हैज़र्ड्स भी कर सकते हैं, ठीक है। सही, इसके अलावा ये पावर मोड्स आ जाते हैं, ये ट्रैक्शन आ जाता है, ठीक है। सही, ये बैटरी और माइलेज का उसका बता रहा है। जैसे ट्रैक्शन आ गई है, ट्रैक्शन 1, ट्रैक्शन 2, ट्रैक्शन 3, मतलब आप जिस ट्रैक्शन पे रख के इसको चलाना चाहते हैं, ठीक है। ये हो गया। ABS का भी ऑन ऑफ का सिस्टम इसमें। ये ABS नहीं, ऑन ऑफ का नहीं, ABS कंटिन्यूसली ऑन ही रहता है, क्योंकि ऑफ करके आप नहीं कुछ कर सकते, ठीक है। उसके अलावा स्पीडोमीटर, माइलेज इसकी, ठीक है, एवरेज क्या दे रहा है, बैटरी की क्या पावर है, वो सब कुछ आपको बता रहा है। एयर क्या डिग्री सेंटीग्रेड भी बता रहा है कि कितना सेंटीग्रेड, ये बाइक की हीट अप बता रहा है, ये वैसे जो मौसम हमारा चल रहा है उसका बता रहा है। ये अभी मौसम का भी बता रहा है और ये बाइक का भी बता रहा है, ठीक है। दोनों चीज़ें आपको ये सामने आपके बता रहा है। अच्छा, तीसरा इसका स्टार्ट पे ले जाता हूँ, इस बटन पे लेके जाएं। नॉर्मली हम ये इंजन रन और इंजन ऑफ होता है, ये जैसे ऑफ है ये रन किया, इसी बटन को अगर आप यूँ पुश करके छोड़ दें